अगर ये मसला आपके साथ या आपके पार्टनर से है तो उन्हें कहे कि वेट जो है वो कम कर दे, अल्कोहल साथ में ना पिए और कोशिश करे कि साइड पोजीशन पे सोए बनिस्बत जो है बैक पे अगर वो सोए। साथ में जो है कोशिश करे कि तकिया साफ हो और हेड एलिवेट हो या बेड का जो है हेड जो है वो एलिवेट हो। साथ में जो है कोशिश करे कि सब चाय पिए और साथ में जो नेज़ल है नेज़ल ओपन होना चाहिए, चाहे वो एक्सटर्नली हो या इंटरनली, जो भी तरीका हो लेकिन नेज़ल ओपन होनी चाहिए।